कटक मरकतनगर थाना पुलिस द्वारा लक्षाधिक टंकार निशा कफ सिरप जबत निशा मेडिसिन बिक्री करने अभियोग में 2 अभियुक्त को गिरफ्त कला पुलिस। ए 2 जन कफ सिरप बेपारी कटक में बहु दिन रही कारोबार करुले। गिरफ अभियुक्त 2 जन हेले दिलीप साहू कुड़मणि मिश्र। किरण कानूनग रही संपर्क अधिक सूचना देवाई। किरण कौन तथ्य रही पाखे नहीं देखो पूर्व आम जानते संबलपुर बरहमपुर और विभिन्न अंचल कफ सिरप जबत आज कटक सहर कफ सिरप जबत यार मूल्य 4 लाख ऊर्ध टंका हम ता सहित 10 मेडिसिन जो कहते निशा बटिका ताकू जबत कर मरकतनगर थाना पुलिस। जड़े व्यवसाय जड़े दुकान बिक्री करते हुए आउ जड़े स्टक रखुवा अभियोग गिरफ्त कराई। जन हूँ कुड़मणि मिश्र और दिलीप साहू हूँ मुख्य अभियुक्त। घर हूँ 14 तल बजार मेडिसिन गोदाम रही गोदाम में स्टक रखते से चोरा कारण खबर पाई प्रथम कुड़मणि मिश्र को मरकतनगर थाना पुलिस गिरफ्त कर सूचना है दिलीप कुमार साहू को गिरफ्त कर चोरी राकेट पक्ष आहरी लोक मैंने अच्छा तदंतर जाना पाई कि तदंतर बाधा उपलब्ध से स्पष्ट करना तेज ये निशा कारबार जो कॉलेज छात्र से टार्गेट करते दुकानी मैंने छात्र मानक बहुत बहुत धन्यवाद किरण आपंकर समस्त सूचना। किरण कानून रही प्रतिनिधि संपर्क अधिक सूचना दौले।